Hello everyone, I am Dr. Vishal Redhu, Assistant Professor of English, Government College, Alewa, Chin. Our topic of discussion is a very famous essay in the form of an interview between Christian Barnard and N. Ram titled An Interview with Christian Barnard written by N. Ram. First of all, we have a brief introduction about the author. N. Ram is the chief editor of Hindu group of newspaper and magazines. He is graduated from Columbia School of Journalism, USC. And he started his career in journalism and media in 1966. And because of his hard work, he received so many prestigious and famous awards in his lifetime. Now about the essay. This essay is an interview of Dr. Christian Barnard with N. Ram, which is held in September 1977, in which Dr. Barnard gives the answer of so many questions of N. Ram. Dr. Barnard is a famous cardiac surgeon who performed first heart transplant surgery in Cape Town, South Africa in 1974, which had the patients only by removing their heart and putting in the new ones. Dr. Christian Barnard hai kon? Bahut hi famous cardiac surgeon hue hain jinhone world ki pehli heart transplant surgery ki Cape Town mein, jo ki South Africa mein hai, 1974 mein. Jiski wajah se kya पेशेंट्स को क्या मदद मिली कि जो उनका हार्ट डिजीज है, बीमारी की वजह से उनके दिल में अगर कोई दिक्कत है तो उसको हटा के नए हार्ट को ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है. एंड दिस पर्टिकुलर ट्रांसप्लांट सर्जरी वाज फर्स्ट परफॉर्म्ड बाय डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड. फर्स्ट ऑफ ऑल ही एंड हिज टीम वर वर्किंग ऑन द वाल्व ऑफ द हार्ट. देन दे स्टार्टेड with bypass surgery, and then finally they did the first human heart transplant surgery. कि पहले heart valve पे उन्होंने काम किया, open heart surgery से उन्होंने शुरू किया, फिर bypass surgery पर वो पहुंचे, और आखिर में उन्होंने और उनकी टीम ने मिलकर world की पहली heart transplant surgery कर दी. Now Dr. Barnard's answers put by Sri N. Ram about apartheid policy in South Africa. कि South Africa में उस समय रंग भेद की नीति चली हुई थी, apartheid policy, उसके ऊपर प्रश्न पूछते हैं N. Ram Dr. Christian Barnard से. Dr. CB means Christian Barnard replies to the question of N. Ram that as a child he was not much aware of that, but in 1948 when National Party came into the पावर, कि जब वो छोटे थे बचपन में, क्रिश्चियन बर्नार्ड को अपार्थाइड के बारे में ज्यादा पता नहीं था. जब उनसे ये प्रश्न पूछा गया कि क्या वो बचपन से ही अपार्थाइड के बारे में जानते थे, तो उन्होंने जवाब दिया कि बचपन में उनको इसके बारे में ज्यादा पता नहीं था. उनको कब पता चला? जब 1948 में नेशनल पार्टी की सरकार साउथ अफ्रीका में बनी, तब उनको जो है अपार्थाइड के बारे में पता चला. And according to the policy, the whites had to sit on separate benches, go to separate areas, and were even not allowed to go with the black girl. Because according to the policy, it is their law which separates white and black people. गोरे लोगों को कुछ विशेषाधिकार थे और काले लोगों को बहुत से अधिकार नहीं दिए जाते थे. This was apartheid policy in South Africa. His father was a missionary. Missionary means कि जो धर्म का प्रचार करने वाले लोग होते हैं. Christian missionary थे उनके पिताजी. And he himself grew up amongst the non-white people. क्योंकि उनके पिताजी धर्म का प्रचार करने वाले थे, तो वो इंसानों में कोई भेदभाव नहीं करते थे. उनके घर में बहुत सारे काले व्यक्ति काम किया करते थे, और जो राइटर क्रिश्चियन बर्नार्ड हैं, डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड,
कि उनका भी जन्म ऐसे ही लोगों के बीच में हुआ और उनका पालन पोषण भी ऐसे ही लोगों के बीच में हुआ। दैट इज वाई ही एंड हिज फादर वर अगेंस्ट दिस पॉलिसी एंड स्पेशली टू हिज फादर दिस अपार्थाइड पॉलिसी वॉज अगेंस्ट द टीचिंग ऑफ द गॉड। कि उनके पिताजी तो क्या मानते थे कि जो भगवान हमें सीख देता है दैट वी ऑल ह्यूमन बींग आर वन क्रिएटेड बाय द सेम गॉड ऑल माइटी। किसी भगवान ने हम सबको बनाया है कि भगवान की जो ये शिक्षा है कि ये अपार्थाइड पॉलिसी ये रंग भेद की नीति उस भगवान की सीख के बिल्कुल खिलाफ है, उसके बिल्कुल अगेंस्ट है। फाइट अगेंस्ट अपार्थाइड। कि जब एन राम क्रिश्चियन बर्नार्ड से बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं तो उनमें से एक प्रश्न ये भी है, क्या क्रिश्चियन बर्नार्ड और उनकी फैमिली ने अपार्थाइड के खिलाफ लड़ाई लड़ी? देन क्रिश्चियन बर्नार्ड रिप्लाइज दैट ही एंड हिज फैमिली अपोज्ड दिस पॉलिसी एंड फाइट अगेंस्ट इट। ही गेव अ पर्टिकुलर एग्जाम्पल ऑफ हिज लेक्चर इन 1970 वेयर ही कंपेयर्स द लॉ ऑफ दिस पॉलिसी विद द लॉज ऑफ ना। 1970 में उनके द्वारा जो लेक्चर दिया गया उसका वो उदाहरण देते हैं जिसमें उन्होंने अपार्थाइड पॉलिसी के जो कानून थे जो नियम थे उनको उनकी बराबरी किसके समान कर दी, जो नाजीज के जो नियम कानून हुआ करते थे जिसमें उन्होंने जबरदस्ती लाखों की संख्या में लोगों को गैस चैम्बर्स में बंद करके उनको जान से मार दिया। आफ्टर दिस लेक्चर ही एंड हिज वाइफ वर नियरली एस्केप्ड ए कार नॉक नॉक देम डाउन। किस लेक्चर के बाद उनके और उनकी वाइफ के साथ क्या घटना घटी कि एक कार ने उनको जबरदस्त टक्कर मारी और वो बिल्कुल मरते मरते बचे। ए ब्लैक पर्सन वॉज अरेस्टेड फॉर इट बट देर वॉज नो एविडेंस अगेंस्ट हिम। कि काले ही व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया लेकिन उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं था तो इसलिए उसको छोड़ दिया गया। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ऑल्सो टेल्स एन राम दैट नॉट ओनली द ब्लैक पीपल सफर्ड ए लॉट बिकॉज ऑफ अपार्थाइड, इट इज द व्हाइट पीपल हु ऑल्सो सफर्ड ए लॉट एंड इट इज बिकॉज द व्हाइट हैड टू पे हैवी टैक्सेस टू सपोर्ट द कंट्री टू सपोर्ट द अपार्थाइड पॉलिसी। क्योंकि उनको बहुत हैवी टैक्सेस देने पड़ते थे एंड एज ए रिजल्ट व्हाइट्स आर ऑस्टेसाइज बाय द वर्ल्ड इवन द डॉक्टर्स। और इसीलिए संसार में हर जगह जो साउथ अफ्रीका के जो गोरे लोग थे उनको बाहर निकाल दिया जाता था चाहे डॉक्टर्स ही क्यों ना हो। उसके पीछे कारण क्या था? अपार्थाइड पॉलिसी इन साउथ अफ्रीका। एंड इन द आंसर ऑफ द क्वेश्चन डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड टेल्स दैट ही डिड नॉट मेक मनी इन हिज लाइफ, इवन ही डिड नॉट टेक एनी फी फॉर द फर्स्ट हार्ट ट्रांसप्लांट। कि क्रिश्चियन बर्नार्ड एक प्रश्न के जवाब में एन राम को क्या बताते हैं कि उन्होंने अपने जीवन में कभी पैसा नहीं कमाया, उनका उद्देश्य केवल और केवल रिसर्च का काम करना था, अपनी ज्ञान को आगे बढ़ाने का काम था, इसलिए उन्होंने पहली हार्ट ट्रांसप्लांट तक की भी उन्होंने कोई पैसा नहीं लिया, कोई फीस नहीं ली। एट लास्ट डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड सेज दैट ही वांटेड टू बी रिमेम्बर्ड नॉट फॉर द हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जरी बट फॉर द चिल्ड्रन ही हैज ट्रीटेड फॉर एबनॉर्मल हार्ट डिजीजेस। कि डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड कहते हैं कि लोग मुझे जाने एक ऐसे डॉक्टर के तौर पे जिन्होंने बहुत सारे बच्चों का इलाज किया जिनको कि बहुत भयानक हार्ट डिजीज थी, ना कि हार्ट ट्रांसप्लांट फर्स्ट हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जरी की वजह से मुझे जाने। टू रिकंस्ट्रक्ट एंड एबनॉर्मल हार्ट इन टू द नॉर्मल इज द रियल कार्डिक सर्जरी फॉर हिम। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड का क्या मानना था कि उनके जीवन में वास्तविक कार्डिक सर्जरी कौन सी है? कि किसी एबनॉर्मल हार्ट को वो नॉर्मल कर दें, किसी भयानक दिल की बीमारी को वो ठीक करके बिल्कुल सही कर दें, दैट विल बी द रियल कार्डिक सर्जरी फॉर हिम नॉट द फर्स्ट हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जरी अकॉर्डिंग टू हिम। थैंक यू वेरी मच।